डॉली किचन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर पाएं। हेलो एवरीवन, डॉली किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ गुड़ की रेसिपी। ये ना तो गच्चक है और ना ही गुड़ की चिक्की है और ना ही ये लड्डू है। ये हम गुड़ को बनाएंगे, फ्लेवर्ड गुड़ बनाएंगे। अक्सर सर्दी के अंदर होता है कि खाने के बाद कुछ मीठा खाने का मन करता है, तो उस मीठे के अंदर हम अगर ये गुड़ खाएंगे तो हमें बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा और डाइजेस्ट भी अच्छा होता है और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। जैसे आप कोई स्वीट्स लेते हैं उसकी जगह आप इसे ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए ये रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इस मीठे को बनाने के लिए हमने 150 ग्राम गुड़ लिया है। इसके अंदर मैंने एक छोटा चम्मच लिया है जीरा, 1 चम्मच लिया है हमने सौंफ और ये आधा चम्मच लिया है अजवाइन, 2 चम्मच लिए हैं मूंगफली के दाने और थोड़ा सा ये हमने नारियल को लंबे टुकड़ों में काट लिया। तो मैं इसे सिर्फ 1 मिनट के अंदर बनाऊंगी, यानी मैं इसे माइक्रो में बना के दिखा रही हूँ। आप चाहे तो आप इस मीठे को कढ़ाई या पैन के अंदर भी बना सकते हैं। तो हमने गुड़ को बिल्कुल पकाना नहीं है, हम इसको मेल्ट करेंगे। जस्ट आप देख रहे हैं गुड़ जो है हमारा मेल्ट हो गया है। इसे मैंने 30 सेकंड रखा है और 30 सेकंड के अंदर ही ये गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है, क्योंकि क्वांटिटी कम है और ये जल्दी मेल्ट हो जाता है। तो इसके अंदर हम डाल देंगे जीरा, थोड़ा सा बिल्कुल हमने जीरा रखा है, सौंफ, थोड़े से हमने सौंफ भी रख लिए हैं, मूंगफली के दाने, ये हमने दाने भी रखे हैं और ये अजवाइन, तो थोड़ी सी हम अजवाइन भी रख लेंगे। तो इसे हम 30 सेकंड के लिए और माइक्रो में रखेंगे। आप देख रहे हैं कि सारा जो है सामान इसके अंदर, सारा सामान पूरी तरह से मिक्स हो गया और गुड़ जो है हमारा पूरी तरह से मेल्ट हो गया। तो हमने शेल्फ के ऊपर इसको डाल देना। तो ये मैंने थोड़ा सा ग्रीस कर लिया शेल्फ को। आप देख रहे हैं हमने इसके अंदर ना तो घी का इस्तेमाल किया है और ना ही हमने इसको पकाया है। अगर आप कढ़ाई में बनाना चाहें तब भी आपने इसको पकाना नहीं है। तो इस तरह से हम इसको थोड़ा सा इकट्ठा कर देते हैं। ये हमने इसको चौरस शेप दे दी। आप चाहे तो आप गोल दें, चाहे तो आप इसके लड्डू भी बना सकते हैं। तो अब हमने करना क्या है, जो हमने सामान थोड़ा थोड़ा बचाया है वो हमने ऊपर इसके लगा देना। हल्का हल्का हम इसको दबा देंगे। थोड़े से मूंगफली के दाने भी हम डाल देंगे इसके ऊपर और इस तरह से हल्का हल्का इसको दबा देंगे। तो जब भी आपने खाना खाना है, खाने के बाद हमेशा मीठे को दिल करता है, तो हम क्या करते हैं, या तो सौंफ खाते हैं या गुड़ खाते हैं या कोई स्वीट लेते हैं, कुछ ना कुछ मीठा लेते हैं। जैसे तो सर्दी का मौसम है, सर्दी में तो वैसे ही बहुत दिल करता है। तो आप इसे अपने घर में बना के रखें। ये पट्टी या गच्चक नहीं है, ये हमने एक फ्लेवर्ड गुड़ बनाया है जिसके अंदर जीरे का टेस्ट, अजवाइन का टेस्ट, सौंफ का टेस्ट बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है, जैसे कि हमने खाने के बाद खाना होता है। और हम इसके छोटे छोटे पीसेस करके रखेंगे। आप देख सकते हैं हमने ये छोटे छोटे पीसेस काट लिए हैं। डिनर करो या लंच करो, उसके बाद आपको मीठा चाहिए तो आप ये वाला गुड़ खा सकते हैं। बहुत ही ज्यादा टेस्टी आपको ये गुड़ लगेगा। सर्दी के मौसम में तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप इसको बटर पेपर के ऊपर भी डाल सकते हैं। मैंने इसको सीधा शेल्फ पे डाला था तो उसमें मैंने छोटे छोटे पीस करके उतारा है। तो अगर आप बटर पेपर पे डालेंगे तो आप पूरा एक पीस भी उतार के रख सकते हैं। जैसे आपका दिल करे आप वैसे इसको सर्व कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। आप इसे ट्राई जरूर करें और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको सर्दी के अंदर बहुत ही ज्यादा ये टेस्टी लगेगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।